नमस्कार मित्रों। जैसा कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी अस्थमा और उसके काजेस के विषय में, आज हम बात करेंगे सिम्टम और उसके डायग्नोसिस के विषय में। सिम्टम्स क्या होते हैं? इसके सिम्टम्स में वीजिंग, सीटी जैसी आवाज निकलती है, कफ खांसी आती है, टैकीकार्डिया रहता है, डिफिकल्ट इन ब्रीदिंग, सांस लेने में दिक्कत होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की परेशानी रहती है, पेल एंड वेट स्किन, स्किन जो है पीली पड़ जाती है और वेट गीलापन रहता है, डेप्सूनिया, सांस फूलती है, सांस लेने में दिक्कत रहती है, चेस्ट टाइटनेस और सीने में जकड़न जैसी रहती है। ये इसके सिम्टम्स होते हैं।